दुनिया की ऐसी जगह जिसे हवाई जहाजों का कब्रिस्तान कहा जाता है। यहाँ लाखों एरोप्लेन ऐसे ही खराब पड़े हैं। तो ये जगह कौन से देश में है, आइए जानते हैं। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। अमेरिका के टक्सन जगह को हवाई जहाजों का कब्रिस्तान कहा जाता है। यहाँ 104 सालों से ऐसे लाखों एरोप्लेन को इस कब्रिस्तान में फेंक दिया जाता है और इनकी संख्या लगातार बढ़ती जा रही है। और ये एरोप्लेन कब्रिस्तान लगभग 2600 एकड़ में फैला है, जिसके रखरखाव में 500 वर्कर काम करते हैं। ऐसा बताया जाता है कि पहले इसे देखने हजारों की भीड़ यहाँ आती थी, लेकिन अब इस पर प्रतिबंध लगा दिया गया है। जब भी कोई एरोप्लेन खराब हो जाता है तो फिर उस एरोप्लेन से सभी जरूरी पार्ट्स को निकाल लिया जाता है और बाद में उस एरोप्लेन को इस कब्रिस्तान में खड़ा कर दिया जाता है। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक एंड शेयर करना ना भूलें।